ये हॉरर स्टोरी आईआईटी खड़गपुर की है एंड ये इंसिडेंट 2015 में शिवम के साथ हुआ था। तो उस टाइम दुर्गा पूजा का समय था और कॉलेज में एक हफ्ते की छुट्टी पड़ी थी। तो शिवम हॉस्टल में रहता था 3rd फ्लोर पे 454 रूम नंबर में। शिवम को आदत थी कि वो हॉस्टल देर रात को ही आता था, रात भर पढ़ता रहता था लाइब्रेरी में। लाइक 2 या 3 बजे रात को हॉस्टल में आता था वो। तो जिस दिन कॉलेज में छुट्टियां पड़ी थी, शिवम उस दिन भी रात को 3 बजे हॉस्टल में आता है एंड काफी बच्चे अपने घर जा चुके थे। इस वजह से हॉस्टल पूरा खाली था, लगभग 3-4 बच्चे ही थे। तो शिवम सीढ़ियों से अपने रूम की तरफ जाता है एंड वो देखता है कि फ्लोर की सारी लाइट्स ऑफ है। वो अपने रूम में पहुंचता है और जल्दी से लाइट जलाता है एंड वॉशरूम में चला जाता है। उसके बाद जब वो अपने रूम में वापस आता है तो उसका रूममेट बहुत ही डरी आवाज में बोलता है कि शिवम जल्दी से लाइट बंद कर, लाइट बंद कर। शिवम लाइट बंद कर देता है और अपने बेड पर लेटने लगता है। तभी उसे याद आता है कि वो अपने रूम में ताला खोल कर आया था। वो जल्दी से उठता है और लाइट ऑन करता है और अपने रूममेट के बेड पर देखता है तो वहां कोई भी नहीं होता है, जबकि उसके रूममेट वगैरह तो सारे घर जा रखे थे।